I set her on my pacing state and nothing else saw all day long. मैंने उसे अपने दौड़ते हुए घोड़े पे बैठाया और उसके अलावा पूरे दिन कुछ और नहीं देखा. For sidelong would she bend and sing a fairy song. और कुछ दूर बाद वो गाना गाने लगी, मानो वो परियों का गाना गा रही हो. She found me root of relish sweet and honey wild and manna dew. उसने मेरे खाने योग्य मीठी जड़ें और जंगली शहद लेकर आई. And sure in language strange she said, I love thee true. और उसने अजीब भाषा में यही कहा कि वो मुझसे सच्चा प्रेम करती है. She took me to her elfin grot and there she wept and sighed full sure. elfin grot जादुई गुफा. उसके बाद वो मुझे अपनी जादुई गुफा में ले गई और वहाँ जाके वो बहुत ही इमोशनल हो गई. वहाँ जाके वो बहुत ज़्यादा रोने लगी, आहें भरने लगी. एंड देयर आई शट हर वाइल्ड आइज विथ किसेस फोर. और फिर वहाँ उसे चुप कराने के लिए मैंने उसकी आंखें पहले बंद की और उस पर 4 चुम्बन किए. एंड देयर शी लल्ड मी asleep and there I dreamed वो betide. उसके बाद उसने मुझे लोरी गाकर सुनाई और मैं वहाँ सो गया. और सोते टाइम मैंने वहाँ जो सपना देखा, the latest dream I ever dreamed on the cold hillside. वो सपना जो मैंने देखा इससे पहले कभी नहीं देखा था. वो पहाड़ी की ठंडी तरफ का था. I saw pale king princess too, pale warrior death pale where they all. इसके बाद वो बता रहे हैं शूरवीर कि उन्होंने सपने में क्या देखा था. उन्होंने देखा कि वहाँ पे कुछ राजा और कुछ राजकुमार, कुछ योद्धा वहाँ पे मुरझाए हुए पड़े हुए हैं, मानो मृत्यु के समान वहाँ पे पड़े हुए हैं. They cried, La Belle Damson's mercy, hath they in thrill. और मुझे देखने के बाद वो ऐसे चिल्ला रहे हैं कि La Belle Damson's mercy, ये महिला जो है वो बिना दया की है और तुम उसके कैदी बन चुके हो. I saw their starved lips in the gloom with hurried warning gaped wide. मैं उनके सूखे हुए होंठ उस विलुप्त रोशनी में देख रहा था जो कि मुझे चेतावनी दे रहे थे. एंड आई अवोक एंड फाउंड मी हियर ऑन द कोल्ड हिल साइड. और इतना देखने के बाद ही मैं उठ गया और मैंने अपने आप को उस पहाड़ी की ठंडी तरफ पे पाया. एंड देयर इज़ वाई आई सॉर्जन हियर अलोन एंड पैलेली लॉयटरिंग. और वो कह रहे हैं शूरवीर कि और यही कारण है कि मैं यहाँ पे अकेला और ऐसे मुरझाया हुआ बीमारों की तरह घूम रहा हूँ. थ्रो द सेज हैज़ वाइदर्ड फ्रॉम द लेक एंड नो बर्ड सिंग. और यही कारण है कि यहाँ जो पहाड़ी के किनारे फूल पौधे हैं वो सफ़ेद पड़ चुके हैं, मुरझा गए हैं और यहाँ पे पक्षियों की कोई आवाज़ नहीं सुनाई दे रही है.